जे कोई शक नहीं करी चेक नहीं बीबा जट दिया चले सरदारी लगे चेक नहीं वटे चेक नहीं उत्ते आले नाले लाई बैठा यारी बैठा जे कोई शक नहीं करी चेक नहीं बीबा जट दिया चले सरदारी लगे चेक नहीं वटे चेक नहीं उत्ते आले नाले लाई बैठा यारी रखी अख नहीं वेरी कख नहीं गेम घूम दिया बैठे फोन चक नहीं पिछे जग नहीं लाई लग नहीं लगी कई दया उत्ते तक अग नहीं हाँ कौड़ा लगता सुबह उच्ची जरा जाके ना। सो वेलकम गाइस, थैंक्स फॉर जॉइनिंग द पावर एक्सट्रीम राइड। सो टुडे वी आर गोइंग टू गो टू गोकर्णा फ्रॉम हैदराबाद एंड द रूट विच वी आर गोइंग टू टेक इज हैदराबाद टू सोलापुर। वी हैव टू टारगेट टू रीच बिफोर 9 PM एंड देयर वी विल हैव अवर डिनर and we will have some halt. From Solapur we will go to Kolhapur. Kolhapur we will try to reach before 4 AM to 5 AM. We will take 2 hours of gap there. We will have some breakfast, we will have some rest, and then from Kolhapur via Hubli we will go to Gokarna. So currently we will have a coffee meetup in Sangareddy. We will take the service road, ORR service road, and we will go there. Half an hour we will wait and then we will start our journey. Okay, thank you guys, thanks.
Hi everyone, my name is Vijay. I am riding from Pune. So this is my first ride with all these wonderful riders and with Power Extreme Group. So I rode from Pune to Kolhapur, and then I met all these riders in Kolhapur. And from Kolhapur we had an amazing ride. So although the distance was less, but we covered it in a long duration. As they say, it's not about the distance, it's about the ride. So we had a amazing ride on that day. Although it was a bit late by the time we reached, but the roads were amazing. It was a mix bag of experiences. So highway tha, ghat roads the, jungle tha. So we had a lot of fun riding together, and then ultimately the place where we reached, Gokarna, the resort is amazing. You can see the decor here, and the food is out of this world. It's really amazing. We had a great time here for the past 2 days, and tomorrow we are leaving, and it's really sad that we will be separated, but then again, yes, future rides will be much more amazing. Yeah. Thanks for watching. Thanks everyone. Cheers. So hello all, I'm Saransh and I ride a Hunter 350. So we are on trip to Gokarna. So we are documenting our experience. So we started our journey at night 8 o'clock from Patanjaru, right? And it was an overnight journey. It was a lot of fun. We had some difficulties with roads. There was some festival going on, people were walking on the road, so those were all the hazards, but it was wonderful. At morning we met Vijay sir, and then we together. The next day was a little bit, I would say, I can't say in word, but we went through a place named Dandeli. And there we felt that we need maybe a suspension rebuild, because the roads were so bad that even standing couldn't help it. And somehow we managed to reach Gokarna by 11. And the moment we reached here, all the tiredness, everything for me, it was all gone after seeing the beach. And as you can see, the breeze, the sound of the water, the waves, everything, it re-energized me. We had a good lunch, and today is our last day. I would say this was a very good trip, an amazing trip. We met very good people, all kind people, and it was a wonderful trip. Good evening all. So today finally we have reached Gokarna after a very hectic ride of 24 hours. We have been riding for 24 hours, we were so tired that we can't even, had a great time after reaching here at night. And the next day we got up, we got to see the beach. It was wonderful, beautiful, adorable. After seeing the beach, I felt that whatever hardness which we have put in on the ride, whatever difficulties we have faced, it is all worth after coming to this beach. I would like to thank our group leader Dr. Krish for taking us all here. As you know, like, everyone will be going to Goa. This place is not that famous related to Goa. In Goa, it's populated and polluted with lots of people. But here, you can see the beach is clean, less people. We can enjoy and chill. Thank you. Hi friends, I'm Praveen. నేను ఏరాక్స్ మన్ 55 వెళ్తాను. రీసెంట్లీ అయితే ఇప్పుడు గోకర్ణకు వచ్చినాము. మొన్న నైట్ ఇంటికాడికైతే 7 o'clock బయలుదేరినాము. మొత్తం నైట్ అంతా డ్రైవింగ్ చేసినాము, అంతా బాగానే ఉంది. ఎప్పుడైతే మహారాష్ట్ర దాటి గోకర్ణ ఘాట్ రోడ్ వచ్చినామో, దాండేలు అనే విలేజ్ ఉంది, మొత్తం గుంతలు గోతులు. అదైతే సస్పెన్షన్ పోయిందని అనుకున్నాం మేము గోకర్ణ వచ్చేంత వరకు. ఆ రోజు ఎట్లా నడిపినామో మాకే తెలియదు, కానీ ఇక్కడికి వచ్చిన తర్వాత ఈ ప్లెజెంట్ నేచర్ని మొత్తం చూసి అంతా మర్చిపోయినాము. 2 రోజులు ఎంజాయ్ చేసినాము, తర్వాత ఇక్కడ
టెంపుల్కి వెళ్ళినాము. టెంపుల్కి వెళ్ళి వచ్చి ఇవాళ లాస్ట్ డే ఫుల్ పార్టీ చేసుకొని రేపు ఎర్లీ మార్నింగ్ 5:00 బయలుదేరిపోతాం ఇక హైదరాబాద్కి మళ్ళీ. కానీ ఎక్సలెంట్ ఘాట్ రోడ్, దాండేలి తర్వాత నుంచి ఘాట్ ఏదైతే స్టార్ట్ అయిందో ఫారెస్ట్ ఏరియా మొత్తం 80-90 క్రూజ్లో చేసినా కానీ అంత సూపర్ ఉంది. ఎక్సలెంట్ ఘాట్ రోడ్ ఇదైతే లైఫ్ టైమ్ అచీవ్మెంట్ లాగా మెమొరీ, సూపర్ మెమొరీ ఘాట్ రోడ్. థ్యాంక్స్. నమస్తే, ససరి అకాల్, సలాం అలైకుం, వనకం. ఆప్ సబ్ లోగ్ కో బహుత్ అడ్వాన్స్డ్ దివాలి విషెస్. తో బేసికలీ అభి హమ్ బాత్ కర్నే వాలే హై హమారే కరెంట్ రైడ్ కే బారే మే జో హై హైదరాబాద్ టు గోకర్ణ. తో హమ్ లోగ్ నే ప్లాన్ కియా పవర్ ఎక్స్ట్రీమ్ గ్రూప్ కే త్రూ. దో మహీనే సే హమ్ లోగ్ ప్లానింగ్ కర్ రహే హై. और सभी राइडर्स जो है, जिस किसी का आपने अभी वीडियो देखा है, सब लोग अपना चिट्ठी अप्लाई किए, सब लोग अपने घर में सब लोग को पटाए, फिर फाइनली द डे केम वेयर वी हैड टू स्टार्ट फॉर द ट्रिप. सो वी हैड 6 राइडर्स फ्रॉम हैदराबाद एंड 1 राइडर विजय फ्रॉम पुणे. सो बेसिकली ये ग्रुप का बेसिक फंडा ये है कि अगर निकलना है, अगर ट्रैवल करना है तो सब लोग एक साथ ट्रैवल करना. अगर सब लोग अपने हिसाब से ट्रैवल करेंगे तो उसको ग्रुप राइड नहीं बोलते हैं. तो ये जो सीक्वेंशियल राइड जो कॉन्सेप्ट है, ये हमने हर एक राइड में हम फॉलो करते हैं इसको. तो विजय को अकेला नहीं छोड़ना, या विजय को ऐसा नहीं लगना कि वो अकेला आ रहा है पूना टू बुक करना. तो हम लोग प्लान किए कि हम लोग ऐसा एक राइड, ऐसा एक रोड सेलेक्ट करते हैं जहाँ पे पूना से वो आएगा और हैदराबाद से हम लोग आएंगे और हम लोग फिर पूरा टीम बन के फिर जाएंगे. तो ये सोच के वी टुक द रोड फ्रॉम हैदराबाद वाया सोलापुर, कोलापुर एंड देन गोकर्ण. तो ये प्लान किए थे हम लोग, क्योंकि जनरली अगर आप हैदराबाद से गोकर्ण आना चाहते हो सो रायचूर वाला रोड पकड़ के आप सीधा मार के आ सकते हो. इट इज़ हार्डली 632 किलोमीटर्स. आप इजिली यू कैन कवर, सवेरे निकलोगे शाम तक पहुँच जाओगे. और इस बार हम लोग टोटल 7 राइडर्स थे, मिक्सिंग डिफरेंट बाइक्स. सो वी हैड, मेरा जो है कावासाकी बसेस था, विजय का ट्राइडेंट 660, वी हैड हंटर 350 जो सारांश का है, एंड प्रवीण का यमहा एरोक्स राइट, और मिर्ज़ा का है KTM 390X एडवेंचर एक्स, एंड हमारे गुप्ता साहब आर के गुप्ता, उनका है रॉयल एनफील्ड क्लासिक्स 500. उसका बीट भी मस्त है भाई लोग, एक बार सुनना, हम लोग सुनाएंगे आपको. और लास्ट श्रीधर सर का बाइक है होंडा हार्नेस 350. सो मिक्स्ड ब्रांड्स ऑफ बाइक्स एंड डिफरेंट एज ग्रुप्स, सो दैट्स अ अल्टीमेट कॉम्बिनेशन फॉर अ ग्रुप राइड. तो ये सब माइंड में सोचते हुए, बीइंग एडमिन, हमेशा से एक डर रहता है कि लोग कैसा रिएक्ट करेंगे ग्रुप राइड्स में. लेकिन पावर एक्सट्रीम में एक चीज़ मैंने देखा है, ये जो भी राइडर्स हैं सब लोग का फर्स्ट एटीट्यूड बहुत अच्छा एटीट्यूड है. दे ऑल आर पॉजिटिव थिंकर्स, एंड कोई भी ये राइड में अकेला कहीं गया नहीं. एवरीवन वेयर फॉलोइंग द सीक्वेंस. और हम लोग रोड में भी बहुत सारे डिज़ाइंस किए जो आपको 360 वीडियो में पता चलेगा. तो हम लोग निकले 26 रात को, क्योंकि एक ही फंडा था, क्योंकि लॉन्ग ड्राइव है, क्योंकि हम लोग सोलापुर कोलापुर से निकले हैं. तो हम लोग सोच रहे थे कि रात को निकलेंगे, जितना हो सके उतना कवर कर लेंगे और मॉर्निंग आफ्टरनून तक हम लोग गोकर्ण पहुंच जाएंगे. तो ये सोच के वी स्टार्टेड आवर जर्नी फ्रॉम कोमपली. फर्स्ट मीटअप असेंबलिंग पॉइंट एट कोमपली एंड देन वी प्लान्ड फॉर फर्स्ट ब्रेक एट पटनचेरु कैफे डे. तो उधर हम लोग मीट किए, फिर उधर से हमारा जर्नी चालू हुआ. मस्त जर्नी था, मस्त राइड था. वी टुक इनफ ब्रेक्स, एवरी 200 किलोमीटर्स वी टुक अ ब्रेक, वी रिफ्यूल्ड, वी रिफ्रेश्ड, चाय पानी, कोल्ड ड्रिंक्स, वाटर, पूरा करते हुए हम लोग पहुंच गए सवेरे कोल्हापुर तक. हम लोग कैसा तो भी पहुँच गए. अब ये नाइट राइड में ऐसा था कि हम लोग कभी एक्सपेक्ट नहीं किए थे कि ठंडा इतना ख़तरनाक होगा. सच बोल रहा हूँ, एक ऐसा
कर्व आया जहाँ पे एक ऐसा स्ट्रेच आया जहाँ पे हम लोग को ऐसा लगा कि वी वेर राइडिंग इन लेह लद्दाख। सच बोल रहा हूँ, जीप फट गया था वो रोड में। अब मैं पूरा वर्ड्स तो यूज़ नहीं कर सकता हूँ तो शॉर्टकट्स यूज़ कर रहा हूँ। ऐसा फटा कि हम लोग सोचे यार कैसा चलाएंगे, फिर भी हिम्मत से, टीम स्पिरिट, राइडिंग स्पिरिट से हम लोग चलाए, ब्रेक लिए चलाए। तो कहीं ना कहीं हमको थोड़ा बहुत पॉट होल रस्से मिल रहे थे, बट यस वी समहाउ मैनेज्ड, क्योंकि वी हैड दीस टीम, दीस पीपल हु मोटिवेटेड ईच अदर अ लॉट। तो वो एक जो राइडिंग का जो पुश था वो मुझे ये टीम से मिला। तो हम लोग लीड, मार्शल तो ज़रूरत नहीं है, साथ लीड और टेल हम लोग बार बार चेंज कर रहे थे, बिकॉज फड्डा बहुत सिंपल है भाई, सब लोग को चांस मिलना चाहिए लीड और टेल बनने का। तो वैसा करके हम लोग आ गए, और कोल्हापुर आते आते थोड़ा टायर्ड हो गए थे हम लोग, और ठंडे की वजह से पूरा बॉडी आप हमारा काम करना चालू हो गया। तो हम लोग क्या सोचे, कोल्हापुर से पहले थोड़ा धूप में बैठते हैं बोल के, और हमारे मिर्ज़ा साहब डेकथलॉन से चेयर लेके आए, तो बहुत काम में आया मिर्ज़ा, सच बोल रहा हूँ। वो नहीं होता था तो आई डोंट थिंक मैं वो करना तक आ सकता। तो चेयर में मैं बैठ गया था, मस्त सूरज का रोशनी, सुपरमैन को जैसा सनरेज लगता है, पावर आता है, वैसे मुझे भी पूरा विटामिन डी का पावर आया। फिर हम लोग विजय से पूछे, भाई विजय कहाँ तक आ गए? तो ऐसा था, देखो विजय सवेरे निकला 27 मॉर्निंग पुणे से, एंड ही वॉज द फर्स्ट पर्सन हु रीच कोल्हापुर, राइट। तो फिर उससे मिलने के लिए फिर हम लोग भगाते हुए गए गाड़ी को, मिले ब्रेकफास्ट बोल के ना, एक ब्रंच जैसा हम लोग खाना खाए। और उधर से और एक एक वीडियो में मैं चैप्टर बताऊंगा कि हम व्हाट काइंड ऑफ एडवेंचर वी हैड टू गो थ्रू विच डिलेड द एंटायर ट्रिप, एंड वी रीच्ड गोकर्णा बाई 2 o'clock इन द नाइट। जो हम लोग दोपहर को आने का प्लान कर रहे थे 27th को, वो 27th रात को आके पहुँचे। तो 27th नाइट का हमारा जो रूम का बुकिंग था वो गया पानी में। तो आई विल शूट दैट इन अ डिफरेंट वीडियो सो दैट आई कैन टेल यू व्हाट एग्जैक्टली द एक्सपीरियंस वाज। सो टुडे इज व्हाट 29th, एंड आज रात को ये ट्रिप एंड हो रहा है। सो वी प्लान टू बुक आर रूम्स एट द सेम प्लेस, द कोको लीफ, जहाँ पे दीप और मैं लास्ट टाइम आए थे। तो ऑलमोस्ट एक ट्रिपल रूम और 2 double rooms हम बुक कर, बिकॉज रूम्स भी बहुत कम है, तो वी हैव बुक ऑलमोस्ट ऑल द रूम्स हियर। एंड एज यूजुअल एज आई सेड, फूड वाज रियली एक्सेलेंट, एक्सेलेंट फूड, एक्सेलेंट ड्रिंक्स, कॉकटेल मॉकटेल्स बहुत अच्छा था। एंड वन गुड थिंग इज, सब लोग एक बीच का एरिया सोचे तो पीपल विल बी लिटिल बिट स्केप्टिकल सेइंग दैट ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगा, गर्मी ज़्यादा होगा, एंजॉय नहीं कर सकेंगे। लेकिन भाई लोग, आपको बताना चाहता हूँ, गोकर्णा इज़ अ प्लेस वेयर अगर आप पीक समर में भी अगर आओगे ना, आपको ह्यूमिडिटी नहीं होगी। एंड जो बीच है उसका पानी का सॉल्ट कंटेंट भी बहुत कम है, सो यू कैन रियली एन्जॉय द बीच हियर। और ये रिसॉर्ट से बीच इज़ जस्ट 200 meters, वेरी क्लीन बीच, आपको गंदा उतना दिखाई नहीं देगा, बहुत क्लीन बीच है। ज़रा बीच को बताओ सारांश, बहुत अच्छा बीच है। आई मीन इवन रूम के अंदर भी आपको ये वेव्स के साउंड आएंगे, तो रात को आपको अच्छा नींद भी आएगा। इट्स अ वेरी गुड प्लेस। तो इसी तरह वी आर एंडिंग आवर ट्रिप, वी आर प्लानिंग टू स्टार्ट टुमॉरो मॉर्निंग एट 6 AM, एंड दिस टाइम वी आर गोइंग टू टेक द रायचूर रोड, वी आर नॉट गोइंग टू ट्रैवल थ्रू दांडेली और कोल्हापुर और सोलापुर, एंड वी डोंट हैव दैट मच एनर्जी एंड टाइम बेसिकली टू स्पेंड इन दैट रोड। वी विल बी गोइंग बैक विद रायचूर एंड टुमॉरो मॉर्निंग वी आर प्लानिंग टू स्टार्ट, राइट? आपके साथ नहीं है? ओके देन, वी विल क्लोज द सेशन and maybe I'll give you a small introduction about the Coco Leaf team here later on. And as I said, excellent riders, excellent thinkers, excellent group policies, good sequential ride, बहुत मज़ा आया। एंड अभी और ऐसे बहुत सारे ट्रिप्स हम कंडक्ट करेंगे जहाँ पे इसी तरह का मज़ा, इसी तरह का टाइम स्पेंडिंग, इसी तरह के व्लॉगिंग आपको मिलेगा। चलो दोस्तों, थैंक यू, गुड नाइट। सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो आज हम लोग निकल रहे हैं हैदराबाद के लिए गोकर्णा से, और कल रात को बहुत ज़ोर से बारिश गिरा है गोकर्णा में, लिटरली अभी वो ठंडा महसूस हो रहा है।
सो एक बार लास्ट ये ट्रिप के लिए जस्ट सी द बीच वंस। और हमारे सारांश भाई साहब, विजय, सब लोग अपना अपना बैग लेके आ रहे हैं, जाके अभी पैकिंग करेंगे पूरा वेल बिल्ट एंड ऑल। सो मैंने मेरे टॉप बॉक्स लगा दिए, अभी जा रहा हूँ मैं अपना हेलमेट, इंस्टा कैमरास और टैंक बैग लेने के लिए। देखिए कितना बारिश गिर रहा है, पूरा मिट्टी सैंड इधर पूरा वेट है अभी। तो हम लोग का प्लान है, जैसा मैंने बताया था कल, हम लोग अभी लेंगे इधर से रायचूर का रोड, क्योंकि अभी उतना शक्ति नहीं है हमको हुबली का घाट पकड़ने के लिए, तो रायचूर का रोड लेंगे। तो अभी इधर से निकलते ही पहले हम लोग एक चाय स्टॉप मारेंगे, फिर उसके बाद नेक्स्ट 150 किलोमीटर्स के बाद एक स्टॉप। और ये है प्रवीण, हाय। तो पूरा सेट होके जा रहा है ये, अभी पूरा उठा के अपना सामान, क्या क्या लैपटॉप बैग है, एक पेन बैग है, क्लॉथ्स का एक बैग है, हेलमेट है, जैकेट्स पूरा पहन के जा रहा है। इधर आए तो लगेज लेके जाने की मुश्किल है पहले क्योंकि मिट्टी के ऊपर चलना पड़ता है लगेज लेके। सो दिस इज हाउ इट इज राइट नाउ। चलिए फिर लाइनअप करने के बाद एक छोटा सा एक शूट सब बाइक्स के, चलिए मिलते हैं, बाय। तो हमारे प्रवीण भाई साहब यमहा एरोक्स में पूरा सेट कर लिए हैं, पूरा बैकपैक पूरा भी पूरा मस्त सेट करके अब ये हमारा सब लाइनअप में निकलेंगे। सारांश, सारांश भी पूरा रेडी हो गया है। सो सारांश बेसिकली ड्राइव्स हंटर 350, इसका भी पूरा पैकिंग हो चुका है। ये भी आएगा हमारे साथ, अभी तो पूरा ह्यूमिड चल रहा है, अभी सवेरे का ह्यूमिड, तो सब लोग को पसीना पसीना आ रहा है। और फिर हमारे श्रीधर साहब, एंड दिस इज द बाइक ही राइड्स, होंडा CB350 RS। तो ये सीट में थोड़ा पैकिंग करना मुश्किल है, राइट, बहुत मुश्किल है। तो यस, केप्ट हिज गियर ऑन माय बाइक एज यूजुअल। एंड ये है मेरा बाइक वर्सेस 650। मोटर फैंस, ये मोटर फैंस लाइट्स का मैं रिव्यू डालूंगा। ये है बाजर स्क्वाडन, गाना क्रैश गार्ड, राइट, बार डस्टर्स विथ लाइट, इंस्टा 360, टैंक बैग, हेलमेट, और मैंने हेक्सा जीटी का सेंटर स्टैंड लिया है। ये सीजर साहब का बैग, और ये है जीबी का 57 लीटर्स का टॉप बॉक्स, फुल्ली लोडेड टॉप बॉक्स।